तो आज का वीडियो मेरा उन लोगों के लिए है जिनको डिनर में एकदम सिंपल खाना पसंद है। तो आज मैंने एकदम सिंपल और टेस्टी खाना बनाया था, जिसमें बनाई थी मैंने आलू सोया बड़ी की सब्जी और साथ में बनाए थे मैंने गर्मा गर्म फुलके और मसाला दही। हमें सोया बड़ी को आधे घंटे के लिए पानी में सोख होने के लिए रख देना है और तब तक यहाँ पे हमें सब्जी काटने की तैयारी कर लेनी है। तो हमने यहाँ पे आलू काट लिया है और साथ में हमने प्याज भी कट कर लिया है और उसके बाद मैंने लहसुन और मिर्ची का एक पेस्ट बना लिया और टमाटर को मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है। अब यहाँ पे सोया बड़ी को हमने पानी से निकाल कर तेल में फ्राई कर लिया है और फ्राई करने के बाद फिर हमने इसको निकाल लिया और उसके बाद हम प्याज फ्राई करेंगे। प्याज फ्राई करने के बाद उसमें हम लहसुन और मिर्ची का पेस्ट डालेंगे, फिर हम डालेंगे इसमें टमाटर और उसके बाद डालेंगे हम इसमें रेगुलर मसाले और इसको अच्छे से भून लेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे आलू और बड़ी और फिर इसको अच्छे से पका